हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार फ्रेंड्स। मैं आपके लिए और एक वीडियो लेकर आया हूँ जो रेलवे ग्रुप डी और एनटीपीसी के लिए जनरल साइंस के क्वेश्चन है जो कि एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड्स आइए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है फ्रेंड, सौरमंडल का कौन सा ग्रह द्रव्यमान, आकार व घनत्व में पृथ्वी के लगभग समान है? तो फर्स्ट ऑप्शन है शुक्र, सेकेंड ऑप्शन है शनि, थर्ड ऑप्शन है मंगल, चौथा ऑप्शन है प्लूटो। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है वो है शुक्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंगूर में पाया जाता है? तो ऑप्शन फर्स्ट में लैक्टिक अम्ल, बी के अंदर साइट्रिक अम्ल, सी के अंदर है टार्ट्रिक अम्ल और चौथा है सैलिसिलिक अम्ल। तो इसका फ्रेंड्स राइट आंसर है वो है टार्ट्रिक अम्ल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन पादप हार्मोन है? तो फ्रेंड्स फर्स्ट ऑप्शन है इंसुलिन, सेकंड है एंड्रोजन, सी के अंदर है जिब्रेलिन और चौथा है एस्ट्रोजन। तो इसका फ्रेंड्स राइट आंसर है वो है जिब्रेलिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सबसे अधिक प्रत्यास्थ है? तो फ्रेंड्स फर्स्ट ऑप्शन है रबर, सेकंड ऑप्शन है कांच, थर्ड ऑप्शन है इस्पात और चौथा है हाथीदांत। तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है वो है इस्पात। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हार्ड डिस्क की स्पीड कितनी होती है? ए ऑप्शन में है 600 चक्र प्रति मिनट, सेकंड ऑप्शन है 1200 चक्र प्रति मिनट और सी ऑप्शन में है 2400 चक्र प्रति मिनट और चौथा ऑप्शन है 3600 चक्र प्रति मिनट। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है वो है 3600 चक्र प्रति मिनट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी का अक्ष अपने कक्ष तल के साथ कितनी कोण बनाती है? तो फ्रेंड्स फर्स्ट ऑप्शन है 23.5 डिग्री, सेकंड ऑप्शन है 67 डिग्री और सी ऑप्शन में है 33 डिग्री और चौथा ऑप्शन है 42 डिग्री। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है वो है बी है 67.5 डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस ग्रह का व्यास पृथ्वी के व्यास से अधिक है? तो फ्रेंड्स फर्स्ट ऑप्शन है बृहस्पति, सेकंड ऑप्शन है शुक्र और थर्ड ऑप्शन है मंगल, चौथा है शनि। तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है वो बृहस्पति है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्यूटर का नियंत्रक भाग क्या है? फर्स्ट ऑप्शन प्रिंटर, सेकंड ऑप्शन कीबोर्ड, थर्ड ऑप्शन सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट और चौथा है VDU। तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है वो है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। नेक्स्ट क्वेश्चन, टेस्ट ट्यूब बेबी का अर्थ है? फर्स्ट ऑप्शन है प्रखनली में विकसित पशु, सेकंड ऑप्शन है गर्भाशय में निषेचित और प्रखनली में विकसित भ्रूण, ऑप्शन तीसरा है गर्भाशय में निषेचित और विकसित भ्रूण, चौथा है पात्र निषेचन और फिर गर्भाशय में प्रतिरोध। तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी है पात्र निषेचन और फिर गर्भाशय में प्रतिरोध। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निर्वात में प्रकाश की चाल कितनी होती है? तो फ्रेंड्स फर्स्ट ऑप्शन है 10 × 10 मीटर प्रति सेकंड, सेकंड ऑप्शन है 2 × 10⁹ मीटर प्रति सेकंड, थर्ड ऑप्शन है 3 × 10⁸ मीटर प्रति सेकंड और चौथा ऑप्शन है 4 × 10⁷ मीटर प्रति सेकंड। तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी है 3 × 10⁸ मीटर प्रति सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानी से भरी डार्ट लगी बोतल जमने पर टूट जाएगी क्योंकि? इसका रीजन क्या है? तो फर्स्ट ऑप्शन है जमने पर बोतल सिकुड़ती है, बी ऑप्शन जमने पर तल का आयतन घट जाता है, थर्ड ऑप्शन जमने पर जल का आयतन बढ़ जाता है, चौथा ऑप्शन कांच ऊष्मा का कुचालक होता है। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है वो ऑप्शन सी है जमने पर जल का आयतन है वो बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल जब 0 डिग्री सेल्सियस से 10 डिग्री सेल्सियस तक जल को गर्म किया जाए तो जल का आयतन क्या होगा? बढ़ेगा, घटेगा, पहले घटेगा बाद में बढ़ेगा, पहले बढ़ेगा बाद में घटेगा? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी है पहले तो आयतन बढ़ेगा उसके बाद में घटेगा।